पूरी गाड़ी ही गाड़ी है उठी है यहाँ पे। ये मस्जिद अल राजी है हाइल में, तुम देख सकते हो किस कदर गाड़ी है, मतलब कितनी गाड़ी है। ये गाड़ी है देख रहे हो तुम, ये यहाँ ही ना है, अभी 2 किलोमीटर पीछे तक गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ हैं। सही है। और इधर देखो ये ब्रिज के इधर भी बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ खड़ी हैं। सही है नहीं भाई साहब, आज ये लगा है मुझे परदेश। भाई साहब अलकसीम में 9 साल निकाल दिए ईद की नमाज